من سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا نبينا مولانا وأعواننا ملجأنا طبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلک و اصحابک یا نبی اللہ پھر کوشش فرماؤ جی سارے احباب الصلاۃ و السلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ احباب محبت زی مرتبت سامعین کرام مہمانان گرامی المرتبت زی وقار علماء حق اہل سنت و جماعت بانی محفل حضرت مولانا علامہ حافظ محمد خان شیفی صاحب عزت ماب ماسٹر عابد حسین شیفی صاحب حافظ سجاد حسین شیفی صاحب حافظ حسنین موینی صاحب نصیر الدین صاحب اللہ کریم سب نو دنیا و آخرت دی دائمی برکت و خیر تو مستفید فرمائے دور و نزدیک تو جتنے احباب جس ذوق و محبت نال تشریف لائے میں سب واسطے دعا گواں اللہ تعالی حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دی اہل بیت اطہار دے محبت مین اور تسن و نصیب فرمائے اور قدم قدم تے برکات خیر تو سن نوازے زیب مسند صدارت پہ کرے اخلاص و محبت پاسبان مستق رضا مربی و مشفق اہل سنت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ پیر علامہ مولانا قبلہ پیر محمد ظفر عباس سیفی صاحب زیدہ مجدہ آپ تشریف فرمائیں میں جلدی جلدی مائک اس واسطے لیا ہے کہ میں جاگدیاں گفتگو سنن تے سنان دی عادت رکھداں اللہ حق گوئی دی توفیق عطا فرمائے میری وجہ تو یقیناً دل ازاری بھی ہوئی ہوئے گی لیکن کیونکہ میں پہلے عرض کیتی سی جاندیاں تقریر ٹھیک ہے جناب اے ٹائم میرے سنان دا بھی ہے اور تواڈے سنن دا بھی ہے اللہ پاک تو برکت تو نوازے یہ پروگرام محرم شریف دی نسبت نال رکھیا گیا ہے بہ جا سونے بہ جا سارے بندے بہ جاؤ کیمرہ صرف میرے کلے تے لاؤنا ہے بالکل یہ گھما نہیں ورنہ سارے بندے ڈسٹرب ہو جاندے نے ہر بندہ اپنی جگہ تے بیٹھے گا میں کیونکہ یہ مزاج نہیں رکھتا کہ کوئی بندہ بار بار اٹھے دل کرے تو کوئی نعرہ شرعہ بھی لا لینا ورنہ جناب بالکل کم شروع ہو گیا محرم شریف دی نسبت نال یہ پروگرام کیتا گیا اور اہل ایمان اہل اسلام دا یہ ہمیشہ تو طریق ہے وہ حضور دی ہر نسبت دا ذکر انتہائی ادب و محبت و پیار نال انعقاد کردے نے اج بھی رائے صاحب میرے رابطے چ رہے انہوں نے حکم فرمایا تے انشاءاللہ اسی چند با مقصد ضروری معروضات عرض کریں گے اللہ حق کوئی دی توفیق عطا فرمائے میں آپ کے سامنے قرآن مقدس دی ایک خوبصورت آیت طیبہ تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا بہت مہربانی مالک کائنات نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا مفہومن ترجمہ ہے کہ اللہ فرمائندہ کہ میں ارادہ فرمایا ہر قسم دی نجاست ناپاکی رچ پلیتی نو اہل بیت تو دور رکھیا اور خوب ستھرا فرمایا ادا مطلب مفہومن بات سمجھن آستے کہ کوئی پلیتی اہل بیت دے قریب نہیں جا سکتی کسی طرح دی بھی پلیتی اہل بیت دے قریب نہیں جا سکتی نہ کردار دی نہ نظریات دی پلیتی نہ عقیدے دی پلیتی اور نہ عمل دی پلیتی اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی اہل بیت نو ہر قسم دی نجاست تو پاک فرمایا اے سی اس آیت دا ترجمہ جڑا میں تواڈے سامنے مفہومن عرض کیتا ہے سب تو پہلی بات ہے میں اور تسی ایک تعارف رکھدے ہاں او ساڈا تعارف ہے کہ اسی مسلمان بھی ہاں اور سنی بھی ہاں ٹھیک ہے جناب پہلا جڑا سودا ساڈے کول ہے او تو لاؤ نا پھر تقریر سوچدے ہاں سب تو پہلی بات ساڈا تعارف ہے کہ ساڈا مسلک عقیدہ اہل سنت و جماعت ہے اور کوئی فرقہ واریت دا ساڈا مزاج نہیں ہے شاید کسی بندے دی طبیعت تے ہوئے امن و محبت ساڈے واز چوں نظر آئے گا بھئی سوال ہے اہل سنت کون اہل سنت دی علامت کی طریق اہل سنت بین الرفض والخروج اہل سنت و جماعت
दी सादा तारीफ है जिहड़ा रिफ्स दी नापाकी तो भी जनाब दूर होवे और खारजीयत नासबीयत दी पलीती तो भी दूर होवे। अहले सुन्नत ना सहाबा दा दुश्मन होएगा, अहले सुन्नत ना अहले बैत दा दुश्मन होएगा। अहले सुन्नत व जमात दे नज़दीक मरकज़े मुहब्बत, अक्सर मैं बेशतर कई मरतबा अर्ज़ कर चुका एक पॉइंट अपनी ज़हन से रखना कि अहले सुन्नत दे नज़दीक मरकज़े मुहब्बत वजहे मुहब्बत ज़ाते मुस्तफ़ा। ठीक है जनाब, लेकिन एक और बात है, असी अहले बैत नाल भी मुहब्बत करते हैं और सहाबा नाल भी मुहब्बत करते हैं, लेकिन मुहब्बत की शरायत ज़हन से रखना। बहुत बारीक जुमला, सिर्फ मैं पीर जी किबला तो दुआ ते तवज्जो हासिल करदे अर्ज करना, चंगा लगे तो इलम दोस्त अहबाब मेरे इस जुमले की कदर करना। अहले सुन्नत के नज़दीक असी मुहब्बत प्यार इश्क अकीदत तबीयत के मुताबिक नहीं करते, मुस्तफा की शरीयत के मुताबिक करते हैं। हाँ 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 भाऊ आए बड़े राज छुपे हुए जो जागते होते, तबीयत और है और शरीयत। मेरा पढ़ा लिखा जवान तवज्जो फरमाएगा, ये नहीं कहना भी वह बहुते मनते हैं तो थोड़े मनते हैं, ये तो म्यार ही नहीं ना, म्यार है शरीयत के ताबे कौन रह के आले बैत से मोहब्बत करता है, शरीयत के ताबे कौन है जो सहाबा से मोहब्बत करता है। हुण शरीयत का कसूल है, मैं ये समझाने वास्ते अर्ज करना, तबीयत और है और शरीयत और है। जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीन बेटियां का इनकार किया वही आंदा मैं आले बैत दा आशिक हां पर तबीयत वाला, जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज का इनकार किया वह भी कह रहा जी मैं आले बैत दा आशिक हां मगर तबीयत वाला आशिक है। जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन का इनकार किया इहदा मतलब है तबीयत वाला है। शरीयत वाला कौन है जिहड़ा हजूर दी चार बेटियां का हया भी करे, रसूलुल्लाह दे तीन बेटियां का हया भी करे, रसूलुल्लाह दी अजवाज का हया भी करे, रसूलुल्लाह दे नवासियां ते नवासियां का हया भी करे, जिहदे दिल च बयकफक सहाबा का प्यार भी होवे और आले बैत दी मुहब्बत भी होवे। इहदा मतलब है तबीयत वाले बंदे। ओए नहीं मैं आपदे कोलों गल नहीं की, सही हदीस है जाने का इनाम ने फरमाया रब से मोहब्बत करो वो तुम्हें निमते देता है ये शरीयत है, और मुझसे मोहब्बत करो रब की वजह से ये शरीयत है, और तीसरे नंबर से की फरमाया फरमाया मेरी आले बैत से मोहब्बत करो कि मेरी वजह तो इदा मतलब है रब दे नाल मुस्तफा नाल मोहब्बत वजह खुदा, आले बैत नाल मोहब्बत वजह मुस्तफा, इस वजह का ना ही तो शरीयत है। मैं तुहानू समझा सकिया खुदा तुहाडी मेरी खैर करे भी इस वजह का ना ही तो शरीयत है भी जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सबब सहाबा नाल मोहब्बत और हुज़ूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वजह तो आले बैत नाल मोहब्बत करना ये शरीयत है। अच्छा तबीयत की है, मैं थोड़ा जा और मौजू खोलना, मेरे नबीरत खिताब की दूसरी हदीस जाने कायनात ते इरशाद फरमाया ये किसी परों गल नहीं की थी, सिर्फ पीर अली परों की थी, फरमाया अली तेरी वजह तो दो बंदे दोज़ख जान गए। ओ बाऊआ आवाजा खोलो है थोड़ी जी तुसी भी खोल दियो, तेरी वजह तो अली दो बंदे, ओ बाऊए सदीस तू चेते रखना, तेरी वजह तो अली दो बंदे दोज़ख जान गए, दोज़ख जान गए वजह मुर्तज़ा सबब क्या है, सबब सुन सरकार ने फरमाया एक बुक्स वाला। हाँ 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 थोड़ियां जो सुनिया तरह बोलना है बंदे झूठ से बोलते ने, तुसी हदीस से चुप करना मैंने दुख होना। फरमाया अली तेरी वजह से दो बंदे केड़ा केड़ा, फरमाया एक बुक्स वाला। हजूर बेगम कोट एक जलसा होया पांच सात दिन पहले, वह दो दिन सर सुनिया का होंगे दो दिन किसी का होंगे दो दिन किसी का होंगे तो वह समझ तक आयो, वो अगले दिन मुहर्रम शरीफ का जलसा तो मौलाना शाकिर साहब साढ़े संगी ने उन्हें मैंने आख्या जी तुम आना है, मैं उत्थे गया एडा इश्तहार लग्या तो मौजू सी शाने साहब आ, मैं समझ गया भी रोला जरूर है कोई भी शाने साहब आ मुहर्रम के दिहाड़े, मैं क्या बिल्कुल बयान कर पर जे शाने आले बैत भी लिख देता तो किहड़ा पासा डिग पैना सी, इहदा मतलब है तेरे अंदर की कदूरत है। हुण मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो जिहड़ा हां मुहर्रम शाने साहबा बयान करनी चाहीदी है और करनी चाहीदी है और इहदे ते भी अवैस मुर्तज़ा दा वसीना वसी है, लेकिन जिहड़ा बंदा सिर्फ साहबा आले बैत दे बख्श शाने साहबा बयान करेगा उहदा सब कुछ उहदे मुँह ते मारिया जाएगा। आले बैत भी मुहब्बत ते शान ओ बयान करे जिदे दिल च अबू बकर वास्ता होवे, ते अबू बकर दी शान ओ बयान करे जिदे दिल विच मुस्तफा दी आल दा प्यार वास्ता होवे। सरकार फरमाए अली तेरी वजह से तबीयत क्या है शरीयत क्या है, तेरी वजह से अली दो बंदे दो जख्म वैसन सजना दो बंदे
ਤੇ ਦੁੱਧ ਖਿੱਚਾ ਸਨ ਤੇ ਵਜਾ ਲਈ ਸੰਤ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਸੱਯਦ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਦੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਕੜੇ ਕੂੜੇ ਸਹੀ ਪਾਏ ਹੋਣਗੇ ਸਭ ਕੁਝ ਪੂਰਾ ਹੋਏਗਾ ਪਰ ਦੋ ਬੰਦੇ ਜਾਣਗੇ ਇੱਕ ਬੁਕਸ ਵਾਲਾ ਔਰ ਸੁਣੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਦੱਸਣ ਵੀ ਸੁਣਨੀ ਹੋ ਸੁਣਨੀ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਕ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਬੁਕਸ ਵਾਲਾ ਜੋ ਅਲੀ ਕੇ ਬੁਕਸ ਮੇ ਰਹੇਗਾ ਪਰ ਤੋ ਸਕ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਓਏ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਤਕਰੀਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇਸ ਵਰ ਤੁਸਾਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇ ਗਲਫ ਵਾਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਗਲਫ ਕਰੇਗਾ ਵੋ ਵੀ ਤੋ ਸਕ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੰਨਤ ਕਿਹੜਾ ਜਾਏਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹਨੇ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅਲੀ ਨਬੀਓਂ ਸੇ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਗਲਫ ਵਾਲਾ ਜੋ ਕਹਤਾ ਹੈ ਅਲੀ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਗਲਫ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜੋ ਕਹਤਾ ਹੈ ਅਲੀ ਨਾ ਹੋਤਾ ਤੋ ਨਬੀ ਨਾ ਹੋਤਾ ਗਲਫ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜੋ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿ ਸਬਬ ਰਸੂਲullah ਕੋ ਵਿਲਾਇ ਨਬੂਵਤ ਮਿਲੀ ਵੋ ਗਲਫ ਵਾਲਾ ਹੈ ਪਰ ਸੁਨਨੀ ਐਸਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਅਲੀ ਮਾਸੂਮ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੈ ਅਲੀ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਆਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮੰਨਣਾ ਉਹਨੇ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮੰਨਣਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਦਾ ਵੀ ਦਾਵਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਤੇ ਪੀਰ ਜੀ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਦਾ ਵੀ ਦਾਵਾ ਇਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਣ ਵੱਡਾ ਤਾਂ ਪੈ ਗਿਆ ਨਾ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਲੀ ਸੇ ਜਾਂ ਸਾਹਾਬਾ ਵਾਲੇ ਬੈਤ ਸੇ ਜਿਸ ਤੇ ਖਲਫ ਕੀਆ ਉਹ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਸੁਨਨੀ ਕਿਹੜਾ ਰਹੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਾਬਾ ਤੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਹਯਾ ਉੰਜ ਕਰੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਵਾਜਾਂ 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 ਆਦੀਆਂ ਖੋਲੋ ਵਾਜਾਂ हां एडा ढीला बंदा तो मेरे कोल नहीं बह सकता पाऊआ गल समझ आ गई असी शरीयत वाले हां सानू शरीयत जिवें आंदी असी ओवें मंदे आ हुण इत्थे बहुती तशरीह मैनूं आउंदी है पर मैं करनी नहीं भाई असी उंज मनणे आ जिवें सानू शरीयत कह रही है थोड़े जी और बात तो खोल दिया किंज मनणा फरमा साहबा वाले बैत से मोहब्बत इस अंदाज से करो कि रब की उलूहियत और रबूबियत और उसकी वहदानियत और उसकी लाश उधर ला शरीक होना कोई भी फरमा करीब करीब ये ना होवे कि दिल चाले बैत भी मोहब्बत होवे साहबा की मोहब्बत होवे मगर खुदा के मुतल्लिक ख्यालात गैर हो ये भी नहीं रसूलुल्लाह के मुतल्लिक ख्यालात गैर हो नहीं फरमा साहबा ते आले बैत नाल प्यार कर पर उस तो पहले तेरे दिल च खुदा भी वसदा होवे मदीने वाला मुस्तफा भी वसदा होवे ये तो नहीं भी नारा तकबीर लगे तो बंदा ढिला तो नारा हैदरी वली ओ मैं का ठंडा पाया तुहाडे रंग च गल पे करदा जिस अंदाज च नारा हैदरी चिल्ला के लाउना उवे नारा तकबीर भी टिल्ला के लाउना नारा रिसालत भी टिल्ला के लाना बहुत मेहरबानी आले सुन्नत दे नजदीक ਇਹ ਮੰਨਣ ਦਾ ਮਿਆਰ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉੰਜ ਹੀ ਮੰਨਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸਾਈਆਂ ਆ ਕੇ ਅਦਾ ਦਿਨ ਕਿਵੇਂ ਟਪਾਣੇ ਨੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਉਵੇਂ ਟਕਾਣ ਪਟਾਣੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਈਆਂ ਦੱਸਿਆ ਮੁਹਰਮ ਇੰਜ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਅਸੀਂ ਉੰਜ ਗੁਜ਼ਾਰਨੇ ਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹਾਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆ ਇਹ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਵਾ ਕੇ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤਾ ਕਰਨੇ ਆ ਮੈਂ ਕਹਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਥੋੜਾ ਜਾਂ ਬਹੁਤਾ ਅਸੀਂ ਅਮਨ ਵਾਲੇ ਆ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਆ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਆ ਜ਼ੌਕ ਵਾਲੇ ਆ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਆ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੁਣਾਣੇ ਆ ਯੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਤੇ ਹੈ ਸੁਨਨੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹੈ ਹਾਲੇ ਬੈਤ पानी भी कोर रखी दा मौलवी दे जनाब समझ आ गया मेरा आवाज सिर लाओ चंगा हुंदा है इस वास्ते एक गल तुसी ज़हने च रखनी है मिसाल दे तौर ते थोड़ी जी एक और मिसाल दे मतलब वैस गल खोल अजे भी गल कुछ परदे च नमाज फर्ज है तुहाडे पिंड भी साडे पिंड अच्छा नमाज फर्ज है ते अगर कोई बंदा आखे भी वजू नहीं करता ते पढ़ लेदा ओ जासी बहुआ ओ अंदर नहीं इत्थे पढ़न देंदे ते मैं उत्थे चल पढ़ लेना उत्थे हो जासी पीरां दे मदरसे हो जासी जे कोई बहुती छाल मारे दाता साहब चले जा हो जासी नहीं पहला पाक होना पौसी पहला तेन वजू करना पौसी हुण इहदा मतलब है नमाज फर्ज है पर वजू के बगैर हाँ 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 बोलना पड़े वजू के बगैर नमाज है नहीं अत्ता के नमाज फर्ज है पर तब कबूल होगी शर्त वजू शर्त
वजू हुण मट्टी गल करा आले बैत हो या सहाबा इनसे मोहब्बत तब कबूल होगी। आले बैत का जिक्र तब कबूल होगा जब जबान पे सहाबा का जिक्र भी अदब से आएगा, और सहाबा का अदब तब कबूल होगा जब जबान पे आले बैत का जिक्र भी अदब से आएगा। ये नहीं हो सकता जनाब नू मेरा वा हुण आ जाओ। अल्लाह फरमांदा है हर नापाकी हर नजासत नू आले बैत तो दूर रखिया। आओ हदीस नंबर 3 मेरे तकरीर दी तीसरी हदीस انما يريد الله ليذهبنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا في بيت ام سلمة فدعا فاطمة حسنا وحسينا فجلل لهم بكساء وعلي خلف ظهره فجلل لهم بكساء ثم قال اللهم هؤلاء اهل البيت رسول الله کی زوجہ مومنہ دی ماں قیامت تک تے مومنہ دی ماں رسول کائنات کی زوجہ حضرت سیدہ ام سلمہ آپ فرماندیاں نے میرا ویڑا ہے जाने का इनाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा रहे ने बहुत मेहरबानी जनाब तार तारे खत पे नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत पढ़ी ते चद्दर लेके नबी ने फरमाया अली आ जा हसन आ जा हुसैन आ जा जहरा आ जा पंज तन पाक आ बंदे भी पांच सात बिल्कुल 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 उची बोलना है भाई पंज तन पाक चादर तथीर के नीचे अल्लाहुम्मा या हौला या आले बैत। ये हदीस तुसी सुनी पर नतीजा कुछ निकलना याला ये मेरी आले बैत है वो घर किदा सी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जौजा दा घर किदा सी मोमिना दी मां दा हुजरा किदा सी जाने कायनात दा भाई जाग के हजरत उम्मे सलमा दिया ना कि जिस वेले चादर च पंज आ गया ना तो मैं अर्ज की आना मा आहुम या नबी अल्लाह हजूर इजाजत दियो तो मैं भी इस चादर च आ जा। हुण मेरे नबी जरा जवाब दिता फरमा काल अमती अला मकान की वह अमती अला खैर हूँ भाई पंजाबी च मैं सुनो ना स्वादी सुभान अल्लाह तुहाडी चाहीदी पर मैं तू तावे जे तू आले बैत ना होवे तू तो पहले ही मकामे खैर पे है। ये पंज मेरे नबी ने फरमाया कि ये आले बैत इहदा मतलब है पंज तन पाक नबी पाक ने चादरे तदीर दे नीचे मौला मुर्तजा जनाबे जहरा जनाबे हसनैन करीमैन नु रख के क्यामत तक जमाने नु दसिया ए जे नच रखना ये ही आले बैत नहीं है बल्कि ये भी आले बैत है ये भी आले बैत है ये भी आले बैत है। और आले सुन्नत व जमात दा खूबसूरत अकीदा व नजरिया वाज़ी हो गया। सब तो पहले लफ्ज़े आले बैत जिस वक्त बोलिया जाए इहदा क्राइटेरिया क्या है आले बैत कौन है आले बैत तो मुराद की है बच्चो मेरे अल वेखो सब तो पहले आले बैत तो मुराद नबी दी मां थे अब्बा जी मुस्तफा दे वालिदैन और दूसरे नंबर ते आले बैत तो मुराद अज़वाजे मुस्तफा नबी पाक दी बीवियां और तीसरे नंबर ते आले बैत तो मुराद सारी औलादे मुस्तफा पहले नंबर ते आले बैत तो मुराद की ने वाह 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 बंदा असी नाल नहीं लियांदा तुहाड़े पिंड दा ही है ये ना को पत्नी मौलवी नाल ले आंदा वेरी गुड जिंदाबाद। सब तो पहले मुराद खलो जा भाई खलो जा खलो जा खलो जा खलो जा इन्हें सुनाना ही मैंने पता है सब तो पहले मुराद वाह वाह जी हाँ हाँ ठार देता है। दूजे नंबर पे मुराद अजवाजे मुस्तफा और तीजे नंबर पे मुराद औलादे मुस्तफा औलादे मुस्तफा औलादे मुस्तफा। हुण जे तुसी डिले बोले तो मैं तकरीर का रंग बदल देना जे इत्थे आके ये मेरी तकरीर का वो पॉइंट है जितों मैनूं पता लग जांदा है मजमे सुनना की है। इहदा मतलब है नबी के वालदैन भी आले बैत हया करे तो सुननी नबी की अजवाज भी आले बैत हया करे तो सुननी नबी की सारी औलाद भी आले बैत हया करे तो सुननी जिहदी ज़बान च बिल्कुल पत्थर नहीं रखे ना टल्ला के अगले जुमले तो बोलेगा मेरे नबी की हकीकी औलाद की तादाद है 7 नबी पाक दी चार धियां भी आले बैत नबी दे 3 पुत्र भी आले बैत मेरे नबी दे नवासे भी आले बैत मेरे नबी दे नवासिया भी आले बैत आले जाफर भी आले बैत आले अब्बास भी आले बैत आले अली भी आले बैत आले अकील भी आले बैत। जब बेकाबा दी कसम इस कायनात आलम अगर कोई नबी दी सारी आले बैत दा हया कर दे कौन है मैं क्या पुत्र कल भी सुननी सी आज भी सुननी है। चलो मैं रुख मैं कुर्सी उठे ले जानी जी हूं तुम समझ ना आई था जो रसूलुल्लाह के वालदैन का दुश्मन है वह भी आले बैत का दुश्मन है जो नबी पाक की अजवाज का दुश्मन है वह भी आले बैत का दुश्मन है जो रसूलुल्लाह की बेटियों का दुश्मन है वह भी आले बैत का दुश्मन है
बरेली वाले बाबे गल डाढ़ी की थी असर रजा फरमाया क्यामत तक जमाने नु पता लग जाए लोकी आले बैत दी शान च कसीदे बड़े लिखण गए पर बाबे वंड बना के आख्या चुप बे इजाजत चल के घर जिब्रील भी आते नहीं कदर वाले जानते हैं कदर शान आले बैत नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक हर सियाबिए नबी पता लग गया बीवी और तरस तुरे छाड़ सुन तकरीर सुन मेरी तरस पढ़ सा जो ये बंदे ने सुर लगी हां एक बारी साड़ी तकरीर सुन सुन बजा ना रसूल अल्लाह की बीवियां भी ठीक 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 कैमरा मेरे ते लग्या तुहाडे ते कोई नहीं वेदा रसूल अल्लाह की अजवाज भी वही उच्ची नहीं बोलते रसूल अल्लाह की औलाद अजवाज भी नबी नबी करीम की चार बेटियां भी रसूलुल्लाह के तीन बेटे भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद भी रसूलुल्लाह के वालदैन भी हुण पढ़वायु ताहिरा कुम तथीरा ये आले सुन्नत का मनहज है ये आले सुन्नत के मानने का म्यार है तारदारे खत्मे नबूवत दे गुलामो अगे चलिए थोड़ा जा होने का मतलब अहले बैत के करीब पलीती नहीं आ सकती असल हकीकत के अंदर इस आयत का माँ कबल माँ बाद अजवाजे रसूल को डिस्कस कर रहा है। मैं एक दिन का बंदे एक कश्मीर पूछे आंदा नहीं जी बीवियां कोई नहीं अहले बैत मैं नहीं मानता मैं कहा मैं तेरे को क्या मनाना है भाई मेरी तो ड्यूटी कोई नहीं भी तू मानता कि नहीं आंदा नहीं मानता मैं कहो भाई तू ना मन मैं इस गलो नहीं आया फिर मैं कहा एक दास है हजरत फातिमा हजरत खदीजा अल कुबरा अहले बैत है हसनैन नानी आले बैत नहीं है तो फिर कौन है मन ली ना खतीजा तो आले बैत है मैं फिर फंस गया कि मैं क्या अगर खतीजा आले बैत है तो आयशा भी आले बैत है ये क्राइटेरिया भाई जान जितनी भी आले बैत की शान में मौलवी हदीसा सुनाए ना आपके जेन में आए इससे मुराद हजूर की औलाद भी है अजवाज भी है बनात भी है और रसूलुल्लाह के वालदैन भी हैं इन सब की इज्जत करने वाले को जमाना सुन्नी कहता है शे पक्का सुन्नी इजाजत जिन के घर जिब्रील भी आते नहीं चौका बजारा नहीं ले आके फिर दे बे इजाजत जग गए जिब्रील भी आते नहीं कदर वाले जानते हैं कदर शान अहले बैत कदर वाले कदर शान और अहले बैत पाक से गुस्ताखियां लाना तुला लाना तुला है अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत बे अदब बे अदब गुस्ताख फिर को बता
दो हसन यो बयां करते सुने दास्ताने अहले बैत जाग दे बच्चे नाल गल मेरी यो बयां करते सुने कोई नपाकी पलीती नेट सेट आले बैत दे करीब मैं उच्ची सुने करीब एक करी मुड़ सारे बोल लो। अब सवाल फिर करो मौलवी क्यों नहीं आती, इसका जवाब भी है बच्चों सादा जवाब ये इतना बड़ा इज्तिमा है तो मैं जो लियाकत फरीदी सुना जा तुहानू वड्डा बूढ़ फुल सैद बूढ़ बड़ी तम्मी कोट रहे आजकल ओदी ये हैं जो आपके लंगर पे पलते हैं गैरों की बोलियां बोलते हैं ठीक है ना जनाब। ताकुब करो अपने इलाके में अगर कोई ऐसा बंदा जो सुन ओए घर का दुश्मन बहुत भैड़ा होंगे जे बाहर तो पता जो है तो जे पागल है को आ जाए भाई जनाब हम भी हैं उनका चुप है हम भी हैं भाई। अब सवाल फिर है भाई अल्लाह ने पलीती दूर क्यों की थी, सादा जा जवाब जी वजह मुस्तफा रसूलुल्लाह की वजह से आले बैत को ये शान मिली कोई पलीती भी आले बैत दे नेड़े नहीं आ सकती कदे भी नहीं आ सकती आ ही नहीं सकती मैं क्यों नेड़े ले आवां आ ही नहीं सकती उतो अजे तुसी नेड़े देवे साडे नेड़े भी नहीं खलोते ओ भाई नहीं आउंदी नेड़े हुण भी अगली गल मैं मट्टी जी करना तुसी मठिया मठिया चेहरे ते मुस्कुरा लिया जे सुभान अल्लाह ना कहनी होवे तां बिल्कुल कई मौजूद लोग भी सामने बैठे होते रहे पर मुस्कुरा अल्लाह की कसम है जिवें पलीती इन्हां दे नेड़े नहीं आउंदी ना कोई पलीत भी इन्हां दे नेड़े नहीं आ सकदा। यह तो सादा बात है वजह मुस्तफा मेरे रसूल की वजह तो आले बैत दे नेड़े पलीती नहीं आएगी। हुण फिर मोहम्मद वैसे गल करूए सुनिया चे मैं कह दस होए जिस नबी की वजह तो नबी की औलाद एडी पाक है वो नबी खुद किड्डा पाक होएगा जेड़ा तारत मुस्तफा ते बोले अल्लाह उन्हें सुथरा कर दे यार। जिस रसूल की वजह से आले बैत पाक हैं सैयद वाले और कुर्दो नवा से आने वालों सच्ची दसो जिस नबी की वजह तो हसन पाक सारा पाक हसनैन पाक मुर्तजा पाक अजवाज पाक बनात पाक जिस नबी की वजह तो नबी दी आले बैत पाक है ओ किड्डा पाक नबी होएगा। आंदा जी बिल्कुल मैं कहा फिर फैसला कर जिथे नबी उथे पलीती नहीं ते जिथे पलीती उथे नबी नहीं पलीती जिथे पलीती उथे नबी नहीं बचो और जिथे नबी लाभ लिए कितने कितने नबी अबू बकर दी बेटी दे नबी अबू बकर दी बेटी नबी दे घर है इतने नबी है ये पलीती नहीं है। चलो हाँ नहीं मौलवी अवैस मोहम्मद गाल खोल इधर मतलब अबू बकर दी बेटी नबी दे घर है कोई पलीत अबू बकर दा या कर नहीं सकता उमर दी बेटी नबी दे घर कोई पलीती इन्हां दे नेड़े नहीं आ सकती नबी दी दो धीआं उस्मान दे घर कोई पलीती इन्हां दे नेड़े नहीं आ सकती नबी दी ज़हरा अली दे वेड़े कोई इहदे पलीती नेड़े नहीं आ सकती। भाईजान मेरे बन्ने होए हथ ने मैनूं तू दस दे जे कोई पढ़ा लिखा बंदा है ते अवैस मुर्तजा दा मसला हल कर जिथे पलीती उथे नबी नहीं जिथे नबी उथे पलीती नहीं वेख लै जिथे जिथे नबी होएगा ना कदे साढ़े सुन्नी बोलन लग पैना सानू खुदा भी कसम लोड़ ही कोई नहीं ये लभ लै घर जाके लभ नहीं आ दे मनपसंद मौलवी को पुछ लई भी जिथे नबी होएगा उथे पलीती औकड़े वाला बेली तू भी बोल जिथे नबी उथे पलीती और उची ढिला जिथे नबी उथे पलीती ते जिथे पलीती उथे नबी हुण भी मैनू दात जे मौलवी होके किसे ना दित्ती ते मैं लड़ पैना जब बेकाबा की कसम इसका मतलब है आ इस वक्त तक की खिताब करते हुए इस बात के नतीजे तक पहुंचे हैं जहां मुस्तफा वहां पलीती नहीं जिथे पलीती उथे नबी नहीं दस आए और अबू बकर उमर किड्डे पाक हो गए जेडे 14 सदियां तो मुस्तफा दे नाल सुते हुए ने जवाब दियो भाई नबी के करीब तो पलीती नहीं जा सकती जिस रब सजना का साया ना बनन दिता हो धक्के सौ गए मैं तू वेंदा सी
एडा बलंडर हदीस ना हो तो पीर जी किबला मेरी तईद करते ने बैठे ने साडे बुजुर्ग ते वड्डे ने सजना फरमाया उत्थे मरना ही उत्थे दफन होना ही उत्थे ही दफन होना ही ओए आया इस पिंड दे रहण वाले उत्थे ही होना जे जित्तों दी मट्टी दी अर्ज़ा तुहाडे वजूद च होए वाह अबू बकर तेरे नसीब तो सदके जावा वाह उमर तेरे नसीब तो सदके जावा क्यों इस वजह तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलाम फरमाया बंदा उस मट्टी पे दफन होगा जिस मट्टी के अज़ा से बंदे के वजूद में वो मट्टी होगी दस है ए धक्के नाल नहीं होवे ए अबू बकर उमर उस जगह पे दफन खुदा की मर्जी से हुए हैं या मदीने वाले मुस्तफा की मर्जी से हुए पलीती नेड़े नहीं आनी जिथे नबी होना फड्डे खत्म रोले मैं तो करते नहीं हूं ना करो तो मेरा क्या मसला तकरीर और रह गई असी फिर भी अदब करांगे जे गल आए अजवाजे मुस्तफा औलादे मुस्तफा असहाबे मुस्तफा बनाते मुस्तफा फिर भी तेरे मेरे चेहरे विच अदब दा नूर नजर आएगा असी भी सोने साडे वड्डे भी सोने साडे बुजुर्ग तरबीयत निधि की भौंकण का वल ही नहीं सिखाया असी अदब वाले लोग हाँ ताई ते मैं पूरे पाकिस्तान जाके आना अज अपना ईमान बचा गल जिस निस्बत दी आवे ते दी कर तबीयत अदब नाल करो अज की दी गल करनी है जिगर पर मुस्तफा इब्ने मुस्तफा शहजादे गुरु कबा सैयद ला हुसैन मुर्तजा लाला जरा मेरे को सुन दा जा पंज दी सा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया नमाजी नमाज पढ़ेगा हर नमाज आले बैत ते दुरूद नहीं पढ़ेगा अल्लाह दा नमाज चुक्के मुंह च मारेगा नमाज़े उसी की जिसे पंज तन का घराना मिला है सुनी बोलो बाकी अनु माफी है आजाने नमाज़ा पे अज़ाना दिया ने अज़ाने जिसे पंच तन का नारा हैदरी अज़ाने उसी की जिसे पंच तन का घराना अपने कोलों गल नहीं करता सजना खुद फरमा वल्लजी आले बैत दी शान कसीदे चो नहीं हदीस चो वल्लजी नफसी भी अदही ला यदखुल قلب رجل الايمان حتى يحبكم لله ولرسوله ولقرابته سلام فرمایا اس وقت تک کسی بندے دے سینے چ ایمان داخل نہیں ہو سکتا جب تک اودے دل وچ میری آل بیت دا پیار نہ داخل نہ ہو جائے چلو اس حدیث دی بہت بار نہیں سمجھائی ایک اپن ہور اوندی والذي نفسي بيده لا ينفع عبدا عمله الا بمعرفه يقنا فرمایا اس وقت تک کسی بندے دی کوئی عبادت قبول نہیں ہوے گی جب تک او دے دل وچ اہل بیت دا پیار موجود نہ ہویا ایک بہو اپن ہور اوندی
ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੂਡ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸਜਣਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਨੀ ਤਾਰਿਕੁਨ ਫੀਕੁਮ ਮਾ ਇਨ ਤਮਸਕਤੁਮ ਬਿਹੀ ਲਮ ਤਦਿਲੋ ਮਾਦੀ ਅਹਦੁਹੁਮਾ ਆਜ਼ਮ ਮਿਨਲ ਆਖਿਰ ਕਿਤਾਬ ਅੱਲਾਹ ਹਬਲਮ ਮਬਦੂਦਮ ਮਿਨ ਸਮਾਇ ਅਲ ਅਰਦ ਭਾਈ ਤਰਾ ਤਵਾਲ ਬਈ ਤੋ ਬਣਾਈਆ ਤਫਰਕਾ ਹੱਤਾ ਸ਼ਾਰੇ ਬਾਲ ਚਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਦੋ ਵਜ਼ਨੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਕੁਰਾਨ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ सुन्नी दे वेड़े च आज चेहरे वेख साडे उलमा दे कदे कुरान पढ़दे नजर आणगे चेहरे वेख लै चमकदे होए चेहरे ने कामयाब होए जिदे दा मन च कुरान भी होएगा नबी दी आले बैत दा प्यार भी होएगा अजे भी चुप कर गए हो एक और सुनो मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह व ममाता अल्लाह खुद आले मोहम्मद अल माता शहीदा अल्लाह व ममाता अल्लाह खुद आले मोहम्मद अल माता तायबा अल्लाह व ममाता अल्लाह खुद आले मोहम्मद ना यजफ अल जन्नत कमा तजफ अल अरूस अल बैत ज़ौजहा अल्लाह व ममाता अल्लाह खुद आले मोहम्मद ना माता लाल सुन्नत वल जमात फरमाया जेड़ा आले बैत दी मोहब्बत च मरेगा तौबा की तो या दुनिया तो जाएगा जेड़ा आले बैत दी मोहब्बत च मरेगा दर्जा शहादत का मिलेगा जेड़ा आले बैत दी मोहब्बत च मरेगा कामल ईमान लेके जाएगा देखा जे जेड़ा कब्बे फरमाया जेड़ा आले बैत दी मोहब्बत च मरेगा सुन्नी हो के मरेगा حضرت پیر علی فرماتے ہیں قد ثبت ان عمر بن الخطاب كان يكرم حما میرا طبقہ برادری اونچی یکرم حما सजना दी गल सजना दे मुंह चो युकरिमुहुमा वयअमिलुहुमा वयअतीहुमा आदा सना बस मुर्तजा नहीं है तेरा मेरा पीर अली फरमाया जिन्हें सब तो ज्यादा आले बैत नाल प्यार कीता ओदा नाम उमर जिन्हें सब तो ज्यादा आले बैत की खिदमत की है ओदा नाम उमर जिन्हें सब तो ज्यादा आले बैत की इज्जत की है ओदा नाम उमर वेखो जिन्हें सब तो ज्यादा तोहफे दिते ने ओदा नाम उमर सुच्चा साहबी हुसैन मौला जनाजे तो वापस आए कदमा न लगी हुई गर्दे अबू हुरैरा सिर दा इमामा लाया शिमले दे नाल मौरा हुसैन दे कदमा न लगन वाली गर्द नु साफ कीता हदीस तुसी सुनी है पर मेरे तो सुन साफ कीता ते हजरत जनाब इमाम हुसैन इक वारी तकिया ए तां अबू हुरैरा ते पग ला के मेरे कदमा नाल दी सफाई करदा पिया है पैर पिछा करके आखिया ना कर चाचा तू नन दा साहबी है ना कर चाचा हया आउंदी है हुसैन आंदे ने हया आउंदी है तू नाने दस आवी है हुसैन आंदे ने मेनू हया आउंदी है तू नाने दस आवी है हुसैन आंदे ने मेनू हया आउंदी है तू नाने दस आवी है वाह वाह तुहाडे सुनन तो सदके हुसैन आख्या मेनू हया आउंदी है तू नाने दस आवी है चाचा ए ता मतलब है हुसैनियत दा हुसैन दस के गए ने पक्का हुसैनी हो जाएगा जेड़ा नाने दे साहबा नु फौंकेगा नहीं हया करे अब्दुल्ला बिन उमर बाप साहबी दरवाजे कदे उठदा ही कदे डिगदा ही कदे बंद आई नबी पाक ने पुत्र नू वेख्या ते मिंबर छड़िया
छड़ के इधर अब्दुल्ला ने मैं भी तोड़ के गया जहां मैं करीब सी के इमाम हुसैन दे करीब जांदा दाएं हाथ नाल नबी आखे रुक जा अब्दुल्ला ना ना आ गया फिर तेरे मेरे नबी ने मौला हुसैन नु चुक के सीने ते लाके फरमाया हुसैन तेरे तो मैं मुस्तफा दी मां आमीना कुर्बान हुसैन तेरे तो मैं मुस्तफा दा बाबा अब्दुल्ला कुर्बान मेरे नबी फरमाया हुसैन मेरा फूल है क़यामत तक हसन को भी मुस्तफा दी खुशबू आएगी ते जे हुसैन सजदे ते सर कटाएगा ते खुशबू मुस्तफा दी आएगी फरमाया हसन मेरा फूल है फिर मैनू कहण दे रसूल नाना बाबा अली अजे भी पुछना है हुसैन की है रसूल नाना बाबा अली अजे भी पुछना है हुसैन की है हुसैन दी मां नबी दी धी फरमाया हसन से भी मुस्तफा की खुशबू हुसैन से भी मुस्तफा की खुशबू हसन से भी हुसैन से भी और इतो तक नहीं है जाने कायनात का अगला फरमान हजरत अस्मा बिन्त उमैस बीवी किसकी है सिद्दीक अकबर की आप दिया ने जिस वेले मौरा हुसैन पैदा हुए तो मैं उत्थे सा फिर फरमाया इधर हुसैन की विलादत हुई थोड़े ही लम्हे बाद बतूल मुसल्ले पे सुभान अल्लाह इतने बनती सी तुम्हें तो पता ही कोई ना लग गया भाऊआ मेरे करीम ने खुद हुसैन को उठाया प्यार किया आजान दी तकबीर मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फिर अपनी गुड़ती दी इतों तक तुसी तकरीर है जी अगे सुनी है अगले लफ्ज अगे मैं सुना ना असमा कहती है कि मैंने खुद देखा रसूलुल्लाह ने अपनी बेटी से फरमाया जहरा आंखें ते पुत्र नु आदे बिस्तर ते ले जा बस सुन दे जाना भाई हुण क्योंकि मैं करबला दे नेड़े अपड़ गया अपने बिस्तर पे ले जाऊं ठीक है असमा दिया ने जब हजूर हुसैन को अपने बिस्तर पे ले गए ना भाऊजान लाला जी जाने मान मेरी तरफ फिर फरमाया मेरे नबी ने पुत्र के मुंह में अपनी जुबान रखी कौन की पता मैं कह गया तुझे तो ये सुन दे ही पाया ना महसूस करो रसूल ने पुत्र के मुंह में अपनी जबान रखी असमा कह दिया ना मैं तकती रही कभी नाना नवासे की जबान चूसता था कभी नवासा हाँ जियो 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 खुश रहो भाऊ भाई खुश रहो हुसैन नाना की जबान चूसते थे ये तू तो सुन ली गल इसका नतीजा क्या है वो भी सुन लो सरकार पुत्र नु फड़ दे करबला दी तैयारी करवाई फिर मैं रज के चूस लेता कि करबला दी त्रे तेन कुछ ना आखे हदीस तो अभी खत्म नहीं हुई असमा कह दी कि फिर मैं रसूलुल्लाह ने अपनी जबान हुसैन दे मुंह रखी कितनी देर रखी घंटा दो घंटे दस मिनट पंद्रह मिनट हूं भी इश्क वाले बंदे नूं गल समझाउणी है असमा दी ने की दसा नबी दा हुसैन नाल प्यार की सी मैं दस दी असमा जी दसो फरमाया उस वक्त तक रसूलुल्लाह ने अपने बेटे के मुंह से जबान नहीं निकाली जब तक पुत्र सौ नहीं जाता सी सो नहीं जाता था हजूर अपनी मुंह अपनी जबान हुसैन के मुंह में रखी और क्या तैयारी कितों दी कौन हुसैन इब्न अली है हजूर एक दिन खुद हजरत मखदूमा के दरवाजे पे थे बस मैं अदब ता कीता मठा हो गया तो समझ आवे करबला जाने वास्ते देखा तो रोने की आवाज आई वहां रोक के करीम ने फरमाया बतूल जमाना रोवे पर साढ़े बच्चे क्यों रोन
ये फतावा रिजविया में बाबे बरेलवी ने लिखा है, इमाम मोहम्मद रजा गैरत और जुर्रत का बादशाह। हत्ता के गरीब नहीं थे, जिनके घर तीन दिन चूल्हा नहीं चलता था, खुदा की कसम वो गरीब। ये राज सजना नाल सुन, गरीब नहीं थे वो। हजरत मौला अली खुद फरमाते हैं, जब तक बतूल मेरे पास थी, जिंदगी में अजवाजी जिंदगी में नशेबो फराज है। पर मौला अली का ये फरमान आपके हाँ को ठंडा करेगा। आप आंदे ने जदों तक बतूल मेरे को सन कदे फातिमा, अली मौला आंदे ने जिंदगी फातिमा कदे मेरे को भी सवाल नहीं किया। अली पीर खुद फरमाते हैं, मैं किसी सफर से वापस आया, हजरत सईदा के चेहरे पे मैंने वो भूख के आसार देखे, रुक के आख्या नबी जादी मंग लेंदी कुछ, आ चोली दा वास्ता पाया ध्यान करे आजे, मंग लेंदी कुछ, भूख और प्यास है तेरे चेहरा बताता है कई दिनों से खाना नहीं खाया, जे घर च कुछ ना हो सी ते मैं दस दी ते मैं लिया देंदा ते मंग लेंदी, हुण मैं किन्नू आखा के मेरे अल ध्यान करे, तुहानू सारयां दे मैं भीख मंग के आना। बतूल अली अल तुक चक के ना नजरा ते तक के फरमाया, अली मंगदी तां जे अबे मंगण दा चज सिखाया हुंदा था। तुहानू की पता किन्नी वारी सुभान अल्लाह कहणी सी, मांगती तब जब बाप ने मांगने का सलीका सिखाया हो। असी मंगण वाले नहीं हां, जहरा आख्या असी मंगण वाले नहीं हां, जहरा आख्या असी मंगण वाले नहीं हां, साहे भाई पिंड वाले ओ सईदा आख्या असी मंगण वाले नहीं हां, ओ मखदूमा फरमाया हम मांगने वाले नहीं हैं, असी मंगण वालियां दियां धीआं नहीं हां, असी वंडण वालियां दियां धीआं हां। करीम नबी जमाते साहबा में आए, कौन है जो आज मेरे बच्चों को खाना खिलाए, तड़प गए साहबा अगे सब तो वध के अब्दुल रहमान बिन औफ पाक पैरां च रख के आख्या मालको ये शहादत असां लेनी। घर चले गए थे अब्दुल रहमान जनानी ने आख्या खाना बना, उन्हें कहा के हो जा, वो अज भी अज ने सन टुकर खवाया, जनानी तो पूछा ही होगा भी के हो जा बना, किन्ने होना है, खाने वाले कौन ने, अब्दुल रहमान आंदे ने खाना इंज दा बना के खाना जन्नत दे मालक ने। अदब इहतराम से खाना बनाया, वही खाना उठाया, उठा के अब्दुल रहमान हसनैन की बारगाह में ले गए, हसनैन की बारगाह में हजरत मखदूमा कायनात के बेड़े में। ये किन्ने को अदब वाली हस्तियां ने, मैं तो तुम दस भी ना हो सकता, बस आधे जरफ दा अदब करया जे। हजरत मखदूमा के बेड़े में हसन खा रहे हैं, गरीब नहीं थे, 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 पता नहीं बंदे ना परो की आंदे ने उजड़ गए तो लुटे गए, मैं कहा उजड़ तू गया, वो कल भी वसते सन, आज भी वसते सन, हसन खा रहे हैं, सैयद मौला हुसैन खाना खा रहे हैं, वापस जब अब्दुल रहमान आए, बाऊआ स्वाद आवे तो मैं ढिला बोलिया तो मुड़ तेरे को आ जाना। मेरे नबी ने फरमाया अब्दुल रहमान कितों हजूर थोड़े बच्चों की खिदमत की, फरमाया साढ़े पुत्रां दी, अच्छा साढ़े बच्चों की खिदमत की है, जी या रसूल अल्लाह, फरमाया चा की याद करेगा, भाईजान हुण भी चुप तुहाडी बनदी नहीं, चा ने कायनात ते फरमाया अब्दुल रहमान तू मेरे बच्चों नूं खाना खिलाया, चा की याद करेगा, तेरी दुनिया खुदा दे जिम्मे, तेरी जन्नत जाने मोहम्मद जाने। उसामा बिन ज़ैद ان اسامه بن زيد قال تركت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليله في بعض الحاجه فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو مشتمل على شيء لا ادري ما هو فلما فرغت من حاجتي شرك نہیں ہویا اسامہ کہتے ہیں حاجت لے کے حاجت روا کے پاس گیا حاجت روا کول گیا حاجت روا کول گیا او یقین ہے اس پنڈ دا ابھی والےو شرک نہیں جی ہویا हाजत लेके उस समय कहते मैं हाजत रवा की बारगाह में गया, असहाबा मैंने पढ़ा दिया हजरत चाप फौरन रसूलल्लाह की बारगाह में गया, मालको सलाम है, फरमाया हां भाई सजना उस समय कैसे आना हुआ हुजूर, ये मेरा मसला था, उस समय कहते मेरे दसन दी देर सी, बस
खुदा दा वास्ता जाग के सुनो ना, अदब नाल इस वेड़े दीयां गल्लां सुनी दीयां ने। हाँ भाई उसामा, हजूर एक करम फरमा लै हो गया। उसामा कहते ने जो तो करम हो गया ना, तो मैं वेख्या सजना चादर लई सी, सजना चादर लई सी। हजूर आ मेरे मेरे थोड़ा इतना हजूर चादर ओढ़ी हुई सी। फिर उसामा ने जो मैं उठन लग्या ना, तो उठते अर्ज की हजूर आ जी चादर तुसी उत्ते लईए, इहदे विच कुछ है? ये आशिक नहीं थे तो फिर मलंग कितों आशिक बन गए? उसामा किया ना हजूर आ जी चादर तुसी उत्ते लईए, हुण मैं जी चादर इंज करके बहवां ते तुसी कहना ही है ना मौलवी आ चादर इहदे विच कुछ तो सी। भी तशबीह नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए। मालको आ चादर भाईजान हुण भी मेरे हल तकना पक्की, या सुला जी चादर तुसी अपने उत्ते लईए, इस चादर विच कुछ है? ए चादर जी उत्ते लईए, वेखण वाला कौन है साहबी, दसण वाला कौन है साहबी, पुछण वाला कौन है साहबी, ना कि उसामा बिन ज़ैद। मेरे हल तको जी, या सुला जी चादर तुसी उत्ते लईए, इस चादर विच कुछ है? नबी आके बह जा, बह के तो नबी आके हुण पुछो। ए उसामा जरा सवाल कर, यार सुल्ला जी चादर, भाई जान मैं चादर ही तो कुछ विखावा, यार सुल्ला इस चादर च कुछ है? नबी पा कह बह जा, उसामा बह गया तो नबी सज्जा पल्लू हूं भी बदबख्ती होएगा, जरा एडी गल तो भी आके भी मैं नहीं बोलना। यार सुल्ला चादर च की है? नबी सज्जा पल्लू चुक के आख्या, ए हसन पुत्र है, हुसैन पुत्र है। चार पांच बंदे अदे भी चुप कर गए ने, फरमाए मेरा हसन दा बच्चा, ए मेरा हुसैन बच्चा, ए मेरी बेटी दे बेटे ने, ए मेरे शहजादे ने, ए जल्लती सरदार ने, ए मेरे जिगर दे टुकड़े ने। सुन उसामा, जेड़ा इन्हां नाल प्यार करेगा रब दे नाल प्यार करेगा। दुश्मन नहीं थे ये, स्टाइल क्या है? एक हदीस और सुन लो, आउंदी अपन चाने कायनात का फरमान अक्तस है, फरमाए जो मेरी आले बैत से मोहब्बत करे, जरूरतों को पूरा करे, दिलो जान से अदब करे, इनका हया और ताजीम करे, आले बैत की ताजीम, मोहब्बत, प्यार, इश्क, जौक, यकीन के साथ, फिर फरमाए जेड़ा मेरी आले बैत दा या करेगा सिला मैं देगा। हदीस तू सुन ली तुसी, पर समझाने वास्ते मौलवी होता है। जो आले बैत से मोहब्बत करेगा, तबीयत वाली या शरीयत वाली? बाऊआ मुड़ उखड़ना ना जाया जे, शरीयत वाली। जो आले बैत से मोहब्बत करेगा, फिर फरमाया जब वो हमसे मुलाकात करेगा, सिला तो मिल गया जे, समझ नहीं आई था, फिर हम उसे सिला देंगे इस बात का जो उसने मेरी आले बैत से प्यार किया। हदीस तो मुक गई, हुण मैं तुहानू सुणाना। सरकार फरमाया तुसी मेरी आले बैत दा मोहब्बत करिया जे, हया करिया जे, आले बैत, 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 दस भी गया तुसी ढिले बैठे हो बाऊआ, आले बैत, आले बैत। फरमाया जो मेरी आले बैत से अदब करेगा, मोहब्बत करेगा, फरमाया सिला मैं मुस्तफा भी हूंगा। फिर फरमाया तुसी आबी औकात के मुताबिक आले बैत दा हया करोगे, मुस्तफा अपनी शान के मुताबिक पुत्रां दी मोहब्बत दा सिला देणगे। कोई झूठा वाकया नहीं भाई, आंदा ही कोई नहीं, मैं कोशिश भी करा तो नहीं आता। एक तो होंगे ना, मेरे को बंद ने आख्या जी ओ फलाने मौलवी तकरीर बड़ी फवाई, मैं कहूं उम्मीद नहीं पबड़ी। दिल करे तो ठीक है, ना करे तब भी ठीक है। क्या आहले बैत की शान बयान करने के लिए सानू झूठ बोलन की लोड़ कड़ी है? सच थोड़ा है ना दी अजमत है, चोए पाकीज़ा खानदान है रसूलुल्लाह का। हजरत अबू हुरैरा खुद बीमार हो गए, अबू हुरैरा बीमार हो गए, यार हर हदीस ही लज़त वाली है जे तुसी सच्चा सुनो, सुनो बीमार हो गए। मैं ना नहीं दसदा बंदे दा, चलो तुसी आपे समझ जाए जे। एक बंदा आपका पता लैन आ गया, उन्हें आख्या क्या अबू हुरैरा हकीम भी देने, पैसे भी देने, इलाज भी करने, पता भी लैन आया, सारिया गल्लां ठीक ने, पर एक गल तेरी सानू चंगी नहीं लगती। हजरत अबू हुरैरा बीमार थे, पर मैं केड़ी गल, उन्हें कहा हर वेले अली दे बच्चियां नाल प्यार, हर वेले, हर वेले। हजरत अबू हुरैरा की आंखों में जलाल आया, इन ताना किंजदा दिता मैनू हुण भाऊ इन्ना मैं पिछे हो गया स्पीकर तो, आप रबो सारे मैनू दिसन लग पे
सफेद दाढ़ी, वजूद पे कमजोरी, तगड़े होके अबू रहरा उठ के आंदे ने बूढ़ा वग जा। कप कपाता वजूद, साहबी रसूल की सफेद दाढ़ी, बीमारी का आलम, ये अगले साल तक सवाद देगी गल तुहानू। उठ के ना औख्या सौख्या आंदे ने ताना की दिता ही। हाय हाय हाय, अल्लाह सानू मेनो भी जमाना यही ताना देवे। की ताना दिता ही हर वेले हसन हुसैन ये उसामा बिन ज़ैद हैं, ये उसामा बिन हजरत साहब ज़ैद बिन साबित, हजरत ज़ैद बिन सल्ला ज़ैद बिन साबित, हजरत ज़ैद बिन साबित एक सवारी एक सफर से वापस थे, सवारी ते बह गए। हजरत इबन अब्बास ने आके ना उन्होंने वो सवारी वाली मुहार नु पकड़ दिया। इबन अब्बास कौन ने, अहले बैत है तो सहाबी रसूल ने तड़प के क्या छड़ दियो जनाब, छड़ दियो छड़ दियो, सानू हया आउंदी है, तुसी नबी दे वेड़े वाले हो, सानू हया आउंदी है। हाय हाय हाय, मेरा हाफजा खता ना करे तो अल्लामा गुलाम रसूल कासमी साहब ने इन पे बड़ी कमाल की गुफ्तगू की है। उनने फरमाया उस वक्त उनकी हजरत ज़ैद बिन साबित की उम्र 98 साल थी। और बहुत बड़े मुफ्ती आलिम है, नाम क्या उस हजरत ज़ैद बिन साबित। ते हजरत इब्न अब्बास ने आप दी, इब्न अब्बास कौन है, आले बैत क्या फर्द है, आपकी सवारी की मार को पकड़ा। एक दूसरी बात नहीं, वो जिदे ते पैर रख के उत्ते चढ़ी देना उसके थले नीचे तो पकड़िया। हजरत ज़ैद बिन साबित उत्तो आके रोके आका जनाब छड़ दियो, छड़ दियो, तुसी रसूलुल्लाह दे शहज़ादे हो, छड़ दियो, तुसी नबी दी आले बैत हो। अब सहाबी का जुमला चस वाला हो तो सुनना। मुस्तफा ने दिता है ते थलो जिहड़ा जुमला बोलिया ना हजरत उत्ते बैठी सवारी ते थले आ गए कौन, ज़ैद बिन साबित। हजरत इबन अब्बास अल तक के रो पे ते रो के उन्हां दा हाथ पकड़िया, जे ना लफ्ज़ होवे मैं मुजरम, सिर्फ पकड़िया ही नहीं। 90 साल का बाबा, 90 साल का, और क्या है अल्लाह उस ज़ैद बिन साबित पर इब्ने अब्बास पाक के हाथों को चूम के फरमाया जनाब जो तुहानू अलमा दी उस इज्जत का हुक्म दिता है ते सानू पता है मोहम्मद दे वेड़े दी इज्जत किवें करनी है। सहाबी जुआन ये दुश्मन थे, वैर सी इन्हां दा, ये था अहले बैत से सहाबा का ताल्लुक मोहब्बत। सरकार ने खत फरमाया, फरमाया खुश नसीब है जिसे पांच चीजें मिल गई। खुश बख्त है, सुन दे जाओ जी, स्वाद आएगा उलमा दुआ देन। सब तो पहले केड़ी शै, फरमाया जिन्हें नेक नेक बीवी मिल गई। तुसी नहीं बोले, दुखी तो नहीं हो, तो फिर उच्ची सुभान अल्लाह, नेक बीवी खुश नसीब है वो साले औलाद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हदीस ते बोलो अल्लाह दा वास्ता जे भी अचबी वाले हो, नेक बीवी मिल गई खुश नसीब, साले औलाद मिल गई खुश नसीब, तीसरा फरमाए इखलास वाला अमल मिल गया खुश नसीब। हुण भी भाई मट्टा बोल, उसने मुआशरत मिल गया। चौथी चीज वो खुश नसीब, और पांचवी फरमाया खुश बख्त है वो जिसके दिल में मेरा हसन भी वसता होवे, साडा हुसैन भी वसता होवे।
یہ حدیثیں سنانے کا مقصد کیا ہے آپ کو؟ ایک ہی مقصد ہے، یہ صحابہ کا سٹائل ہے اہل بیت سے محبت کا. بول جا ماں تو میں دس دیا جی. ونزعنا ما فی صدورہم من غل اخوانا علی سرر المتقابلین. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء مکمل میرا عنوان علیحدہ ہے، یہ آپ کو مل جائے گا نیٹ پہ. اس سال میں نے اس موضوع پہ خطاب بڑا جامع کیا ہے اللہ کے فضل سے. یہ میرا تقی ہونا ہے. اعلی حضرت بریلوی 28 جلد 28 جلد بمب نہ کٹ دیتی. فرمایا اس آیت دی ونڈ سنو جی. پیر جی دعا تے مولوی صاحب حضرات علماء کرام بینو ویسے ہی دعا برکت دے سن. اللہ فرماتا ہے میری رسی نو مضبوطی نال پھڑ لو تے فرقے وچ نہیں پینا. تے ابن عباس اند نے اے رب دی رسی تو مراد قرآن ہے. تے اے گل کرن تو بعد رب اگے آکھیا ہوئے میں تہاڈے تسی اس نعمت تو یاد تا کرو جیڑی نعمت میں رب دتی پہلا دشمن سو. ہن سجن جے ہن سجن جے ہن سجن جے ہن سجن جے ویکھو ہوا وی ٹھنڈی رحمت دی چلن لگ پئی ہے سجنا. ادھر جناب سیدنا و مولا مرتضی شیر خدا اسد اللہ الاتا سکت مولا مرتضی اندے نے ایک دن میرا یار میرا سجن ابوبکر بیمار ہویا. بس میں 5 to 6 to 7 منٹ تہاڈے نال گل کراں گا. جناب ابوبکر بیمار ہوئے نے. حضرت علی نو پتہ لگیا بیمار ابوبکر ہوئے. پتہ علی نو لگیا بیمار ابوبکر ہوئے نے. پتہ جناب مولا مرتضی نو لگیا. سکتا جناب علی نے اپنے پتراں نو نال لے کے سجن دا پتہ لین آئے نے. جدوں ویکھیا تے ابوبکر پاک دے پیٹ تے درد ہے. حضرت علی پاک نے خود اپنا کپڑا گرم کیتا. کپڑا گرم کر کے ابوبکر دی درد والی جگہ تے علی لاوندے نے. ٹکور ہو رہی ہے ٹکور ہو رہی ہے. بیمار ہونا لا یار غارے پتہ لیاں نال کرن والا حیدر کرار ہے. جدو اے دو میں سجنا نے میں سجن پونا کیتا رب نے آکھیا جبریل ویخ سجنا لال و نزانا ما فی صدورہم من غل اخوانا علی علی سرر. اللہ فرمایا
قابلین تے جدو جنت اندر اے عالم محلات تے بیٹھے ہون گے خوش ہو کے اک دوجے ال ویکھ کے مسکران گے اے دا مطلب اے اہل سنت و جماعت دا خوبصورت عقیدہ بازی ہویا اسی پنجا تے 12 دے وی نوکر اسی نبی پاک دے صحابہ دے وی نوکر اسی اولاد و ازواج دے وی نوکر سانو تے صحابہ دس کے گئے نے نجات ہو دی ہوے گی آلے بیت دس کے گئے نے نجات ہو دی ہوے گی کدی جڑا آلے نبی دا وی نوکر اصحاب نبی تیار کیتا نبی نے کربلا واسطے پتر نو ہن میں ویکھاں گا کیڑا بندہ میری گل سندا ہے کربلا چند دنوں دی رسم دا نام نہیں ہے کربلا دو چار دن دی فکر دا نام نہیں ہے کربلا چند دن دے شغل دا نام نہیں ہے کربلا ایک نظریے دا نام ہے کربلا ایک فکر دا نام ہے کربلا ایک سوچ دا نام ہے کربلا دینی غیرت دا نام ہے کربلا حیا دا نام ہے کربلا پردے دا نام ہے کربلا امام دا نام ہے سارے بولے اجے کربلا خوف خدا دا نام ہے عشق مصطفیٰ قرآن با إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق انسان خسارے چے بچے بچے گا او جی دے کول ایمان ہویا بچے گا او جی دے کول عمل ہویا بچے گا او جی دے کول حق ہویا بچے گا او جی دے کول صبر ہویا آ ذرا 5 منٹ واسطے چار چیزاں کربلا وچ لبئیے حسین دا ایمان کڈا ڈاڈا ہے اکبر دا پتر قربان ہویا پر قدم نہیں ڈولے قاسم دا پتر قربان ہویا پر قدم نہیں ڈولے انا محمد شہید ہو گئے پر تیرے میرے کبیر دے قدم کیوں نہیں ڈولے سڑے واہو وما کم اینما کنتم اللہ بصیرم بما تعملون سب کچھ کٹا کے پر مولا حسین دے قدم نہیں ڈولے کیا حسین آکھیا میرا رب میرے نال قرآن ختم کیتا او دا نام مولا حسین ہے ایدے ویڑے تو کدے کوئی خالی نہیں گیا او دا نام مولا حسین ہے سارا ہے ایدے چہرے تے سجدے دا نور ہے نظریہ دا نا کربلا وتواسو بالحق حق ڈا ڈاڈا سی کہ سب کچھ حق واسطے دیتا تے صبر کڈا ڈاڈا سی نا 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 ذرا تاریخ دی کتاباں پڑھ کے ویکھ ایک واری وی حسین نہیں آکھیا میں لٹیا گیا ایک واری وی حسین نہیں آکھیا میں مر گیا ایک واری حسین نہیں آکھیا میں اجڑ گیا ہر واری حسین آکھیا ولا نبلو اکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات رل کے بولے رے وبشر صابری ایڈا ڈاڈا استقامت دا پہاڑ حسین اے ادھر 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 سب کوئی دے کے بھی آ گیا ہن راجی ہے اے گلاں عاشقاں دیاں نے یقین اتنا صادق تھا ہر حال ہے تیرے میرے پیرا کیا یا اللہ میں تیرے تے راضی ایک بندے نے نہیں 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 ہم کربلا ہم سناتے ہیں میں کہ توں چھڈ میں مولا سجاد دا بوا کھڑکانا دسو تہاڈی زندگی چ کنی واری دا محرم آیا تے کربلا دا دیہاڑا تسی ویکھیا کنج دا سی حضرت امام سجاد رو کے اندر میں دس دا ہاں میرے باپ جی شہادت بے مثال ہے پپی دا صبر بے مثال ہے سجاد اندر مدینہ چھڑیا مکے آیا پھپی دو چیزاں نہیں چھڑیاں مکے تو کربلا آیا
मेरी पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया करबला दे मैदान दसत मुहर्रम नूं पानी बंद होया पर मेरी पुप्पी जागो भाई जागो मेरी पुप्पी ज़ैनब दो चीजा नहीं छड़िया अब्बास कुर्बान हो गए पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया अबू बकर बिन अली कुर्बान हो गए पुप्पी ज़ैनब दो चीजा नहीं छड़िया हजरत ओना मोहम्मद तड़प तड़प के दुनिया तो गया शहीद हो गए पर पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया हजरत जनाबे गाजी अब्बास शहीद हो पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया अबू बकर बिन अली कुर्बान होए ने पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया उमर बिन अली कुर्बान होए ने पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया अलमदार उस्मान बिन अली कुर्बान होए ने पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया भैन भी नामा एक दूजे नाल आखिरी मुलाकात की है पर पुप्पी नहीं दो चीजा छड़िया सामने बिरा नु पुप्पी ज़ईम तो थले आउंदिया वेखिया पर पुप्पी दो चीजा नहीं छड़दियां ने करतम ते भी एक सड़दे च वीर दी करतम ते चलदा खंजर वेखिया पर मेरी पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया चंद कदमा ते सकीना यतीम हो गई पर पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया जागो मैं थोड़ा मेहमान आया आखिरी गल थोड़े दामन च पर मेरी पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया फरमाया सादा ने 11 मुहर्रम नो वीर ने जे ते बोलिया पर पुप्पी दो चीजा नहीं छोड़िया अली दे दरबार यजीद दे दरबार च अली दे लहजे च कलाम कीता पर पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया केड़ी केड़ी हजरत इमामे सज्जाद ने मैं दसदा वा साडे सामने फिरा कुर्बान हो गए भतीजे कुर्बान हो गए भांजे कुर्बान हो गए अबू बकर बिन अली उमर बिन अली सब कुछ कटा के आखिरी बार हुसैन आखिया अलविदा पर साबिर पुप्पी दो चीजा नहीं छड़िया केड़िया केड़िया हाथ चुक के दाब देनी थोड़े ते फर्ज है जनाबे ज़ैनब दे हयात है हजरत सज्जाद ने ना पुप्पी पर्दा छड़िया ना पुप्पी सजदा पाकां दे सबर ते बोलो अल्लाह थोड़ी अज़ीज़त च बरकत देवे ना पर्दा छड़िया लड़के वाला ला सजदा छड़िया अड़दा चरसी आंदा लुटेगा ते उजड़ गया चुप उजड़ यजीद गया पर लुट यजीद गया मजबूर यजीद होया क्या गरीब यजीद होया मेरा पीर कल भी बादशाह है इब्राहिम अली सलाम की बीवी के करीब जालिम बादशाह ने हाथ किया हाथ फालिज हो गया और भी मैं पूछना चाहना मौलाना मेनू दसदा सही जैसे रब नु खलीलुल्लाह दी इज्जत एडी गैरत आउंदी है उस रब नु हबीबुल्लाह भी इज्जत केडी गैरत हो आउंदी होगी सोड़ा है हजरत सज्जाद ने एडी बाहया पुप्पी ए सारा दीदी है अली दी बेटी है नबी दी बेटी है ना पर्दा छड़िया चुप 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 खा गई सुनिया दी सानू ना पर्दा छड़िया वा बशीर साबिरी मैं कहूं यजीद दा जुल्म दसना है हुसैन दा हौसला क्यों नहीं दसदा यजीद दा जुल्म दसना है ज़ैनब दा हया क्यों नहीं दसदा ये मेरा मौजू नहीं वरना मैं दसदा सैयदा ज़ैनब ने हजरत मुज्तबाई साहब जिन्हां नूं गुड़ती भी रसूलुल्लाह ने दित्ती सैयदा ज़ैनब ने जिन्हां नूं चलना नबी सिखाया सैयदा ज़ैनब ने जिन्हां आखिरी हज नबी पाक दे नाल कीती सैयदा ज़ैनब ने जिन्हां नूं नबी अपने नाल बिठा के खाना खवांदे सन एडी हया वाली नबी दी बेटी सब कुछ कटा के आख्या ए हुसैन जे तू अली दा पुत्र है मैं अली दी धी हां क्यामत तक जमाना हुसैन दी शहादत नु याद रखेगा ज़ैनब दे सबर नु याद रखेगा करबला दे सैयद उजड़े मठा जड़ा बोले ओ दादा मसला उठ के चले जाए उजड़े नहीं दी सट छोड़ी है उजड़े लुटे मजबूर गरीब पानी मंगिया लड़ाई कीती लड़ने वास्ते गए आगाज़ लड़ाई कीती नहीं है क्या ए मंगण वाले नहीं ने ए वंडन वाले ने एहसान मानता है जमाना हुसैन का एहसान मानता है जमाना
हुसैन का उरो मलक नगाया तरा सदियों से बट रहा है खजाना जिदा हाथों पे मैंने चौके दसो सदियों से बट रहा है खजाना अर्जी करता है जिसकी जेब से हर दौर का यजीद ऐसा बनाया रब ने निशाना बोलो ऐसा बनाया रब ने लुत्फे सजन दम बदम कारे सजन कागा उजवी सजन वाह वाह इंजवी मजहबी गैरत का नाम है अमले साले का नाम है ईमान का नाम है हया का नाम है और बउआ करबला हया दनाए बउआ करबला हया दनाए बउआ करबला हया दनाए बउआ करबला सजदे दनाए बउआ करबला पर्दे दनाए यूं बयां करते हैं सुन्नी दास्तान ए आले बया ये जेवे बंदे तोड़ते ने ना एवे मौला हुसैन नहीं गए सन शेरे खुदा दे पुत्र होण उदों दी वजी सट अज तक चीकां पैंदियां यजीद उस वेले मौला हुसैन छंडी सी अज तक भाईजान आप हुसैन हुसैनियत को ऐसे डिस्कस ना करें कि जिस तरह जनाब बहुत पता नहीं की है हुसैन पाक जुरत से गए खुददारी से गए दलेरी से गए एक बारी भी हुसैन किसी यजीदी के लम्बे नहीं पाए हुसैन एक मरतबा भी किसी यजीदी के सामने पानी की भीख तो दूर की बात है ख्याल तक नहीं आया हुसैन इंज दा मैदान सजाया फरमाया क्यामत तक जमाना तुहानू भी चेते रखेगा सानू भी चेते रखेगा ये है करबला भाईजान ये है करबला मेरे चांद के टोटो ये है करबला मजा इस तब आएगा अजान हो दुकान बंद हो जाए गरीब की बेटी गुजरे नजर झुक जाए शराब की बोतल हाथ में आए बोतल गिर जाए गुनाह की दावत मिले कदम रुक जाए किरदार तो पता लगे मलांग नहीं उसे नहीं है किरदार बदलो ये लोग उसे नहीं है जनाब आप देखो चेहरे भी दस्तारा भी नमाजा भी रोजे भी किरदार बदलना पड़ेगा अब इस कौम का
करबला रस्मन रवाजन सुनना सुनाना वैसे मैं की होने थे चुप ही बढ़ दी है बहुआ कैमरे अगे छे सत लग गए पैन करबला ना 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 एक पैगाम हासिल करो ना हुसैन की तालीमात से फिकर हासिल करो ना मौला हुसैन की शहादत से कुछ सीखो ना हुसैनियत को कुछ पढ़ो हुसैनियत को पूरी जिंदगी मौला हुसैन वो थे और नमाज छड़नी सवाल ही पैदा नहीं होता तहज्जुद नहीं छोड़ी हर रात कुरान खत्म किया अरब में सिखावत मशहूर थी हुसैन दा ओ अबू है जिदे तो कदे कोई भी वेला नहीं वसते रहो सलामत रहो आबाद रहो खुश रहो एक दुआ ते आमीन करया जे सुन्नी रहो आमीन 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 ते जान भी दियो।